الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يبقى على ظهر الأرض بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله الإسلام صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود شريف پڑھنے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے محترم دوستوں بھائیوں اور بزرگوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہم سب پر بہت بڑا کرم اور احسان ہے کہ دین اسلام کی اور کلمے کی مبارک نعمت سے نسبت سے اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو نوازا ہے. ایمان اس دنیا کی وہ اکلوتی اور آخری نعمت ہے کہ اگر وہ انسان کے پاس ہے تو انسان ہمیشہ کا کامیاب ہے, اور خدا نخواستہ اگر یہ ایمان کی نعمت نہ ہو, کلمے کی نعمت نہ ہو, پھر چاہے پوری دنیا ہو اور دنیا کے سارے اسباب و سامان ہو, لیکن یہ انسان دنیا کا ناکام ترین انسان ہے. اس لیے میرے عزیز و دوستو بزرگو, قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے ایک نہیں دو نہیں کئی مقامات پر اپنے آخری پیغمبر محبوب کائنات جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں بھیجنے کا بعثت کا جو مقصد فرمایا, اگر آپ ان آیات پہ غور کریں تو آپ کو سمجھ آئے گا کہ اب قیامت تک اس کائنات اور کائنات کے انسانوں کی نجات اس کلمے اور دین میں ہے جو اللہ کے پاک پیغمبر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں. اس لیے اللہ پاک نے آپ کا جو تعارف فرمایا قرآن کریم میں, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا, اے میرے محبوب ہم نے آپ کو پوری انسانیت کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے, آپ کی دعوت اس کائنات کے ہر بشر ہر انسان تک جائے گی. دوسری جگہ فرمائے قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسِ انی رسول اللہ علیکم جمیعا, آپ کہہ دیجئے اے لوگو میں تم میں سے ہر ایک کی طرف پیغمبر بنا کر رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ, ہم نے آپ کو داعی بنا کر بھیجا ہے کہ آپ پوری انسانیت کو اللہ کی طرف دعوت دیں گے
अल्लाह की तरफ बुलाएंगे। या अय्युहर रसूलु बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, ए मेरे पैगंबर, जो कुछ अल्लाह ने आप पे उतारा, आपको दीन दिया, आपकी जिम्मेदारी है कि एक एक बात आप इस इंसानियत तक पहुंचाएंगे। ये कुरान करीम क्या कह रहा है? हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेअसत, आपकी आमद, आपकी दुनिया में तशरीफ आवरी, ये एक बहुत अजीम मकसद और मिशन के लिए कि पूरी इंसानियत को उस शिर्क की गंदगी से और दुनिया परस्ती की गंदगी से निकाल कर तौहीद का रास्ता दिखा दिया जाए। लेकिन इस काम के लिए जो तरतीब अल्लाह पाक ने दी वो क्या थी? ला इकराह फिद्दीन। बहुत गौर कीजिएगा दोस्तों, ला इकराह फिद्दीन, इस दीन के कबूल करने में कोई जबर व ज़बरदस्ती नहीं। एक एक बात मेरे अजीजों दोस्तों बुजुर्गों आपको अल्लाह के कलाम से सूरज की तरह वाज़ेह तौर पे मिलेगी। आज मैं और आप जिस दौर से, जिस फितनों के माहौल से गुजर रहे हैं, इसमें जो सबसे बड़ा खदशा और ख़तरा इस उम्मत को दरपेश है वो क्या है? फिक्री इर्तिदाद। ये लफ्ज़ हम सुनते हैं ना कि नऊज़ु बिल्लाह अगर कोई मुर्तद हो जाए तो मुर्तद किसको कहते हैं? जो एक दफ़ा दीन के दायरे में था लेकिन दीन के दायरे से निकल जाए तो कहते हैं नऊज़ु बिल्लाह फ़लाँ आदमी मुर्तद हो गया। मुर्तद बहुत बड़ा महरूम है। एक इर्तिदाद तो वो है जो इंसान ज़बान से कर ले, अपने अमल से कर ले। कोई ऐसा अमल नऊज़ु बिल्लाह कर ले जो इस इंसान को समझा दे कि जी फ़लाँ ने अपने ईमान का जनाजा निकाल दिया। कोई ऐसा जुमला कलमा कुफर इस ज़बान से कह दे जो दलील बन जाए कि फ़लाँ अपने आप को ईमान की नेमत से महरूम कर चुका। लेकिन मेरे अजीज़ों दोस्तों बुज़ुर्गों, जो बात मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ आज की मजलिस में, वो उस इर्तिदाद की नहीं है जो ज़बान से हो या अमल से हो। आज हमें जिस काम पर, जिस रास्ते पे लगाया जा रहा है और एक तबके को लगाया जा चुका, वो है ज़हनी और फ़िक्री इर्तिदाद। इंसान का कौल, इंसान का जिस्मानी अमल, ये कुल्ली तौर पे मुसलमानों वाला होगा। उसका लिबास, उसका हुलिया, उसके अमाल, उसका रहन सहन, बोल चाल, सब कुछ यही होगा। काम को शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह पड़ेगा, पूरा होने पे अल्हम्दुलिल्लाह पड़ेगा, ईमानी कलिमात उसको ज़बानी याद होंगे, मस्जिद आता जाता होगा, सब कुछ होगा। लेकिन इस जहन के अंदर, इस अकल के अंदर एक ऐसा जरासीम और वायरस पैदा हो जाएगा कि जो इसको जहनी तौर पे इर्तिदाद की तरफ ले जाएगा। क्या मतलब? इसको अपने जहन में दीन की बहुत सारी बातों में शुभात पैदा हो जाएंगे, इत्मीनान नहीं होगा, शरह सदर नहीं होगा, ये मुतमईन होकर अपने दीन पर अमल नहीं कर रहा होगा। अमल कर रहा लेकिन मुतमईन होकर नहीं, उसको 100% निजात समझ कर नहीं। आज फिक्री इर्तिदाद का ज़माना है। इसलिए हदीस पाक में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को दुआ सिखाई, तुम पनाह मांगो उस वक्त से जबकि शुभात का दौर शुरू हो जाए। उस दौर से पनाह मांगो जिसमें शुभात शुरू हो जाए। सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहि मजमाइन ने अर्ज़ की कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शुभात का क्या मतलब है?
फरमाया हक और बातिल आपस में खल्त मल्त हो जाएगा, सच और झूठ की तमीज नहीं रहेगी। तुम एक बात को जाहिरन हक समझोगे, अंदर बातिल होगा। जो तुम्हें बातिल करके बताया जाएगा उसके अंदर हक होगा। समझ ही नहीं आ रहा, समझ ही नहीं आएगा उस दौर के इंसान को कि मैं कदम बढ़ाऊं या पीछे हटूं। जो चीज मुझे खूबसूरत नजर आ रही है इसके अंदर जहर तो नहीं भरा हुआ, या जो चीज मुझे जहर बना के दिखाई जा रही है उसके अंदर खूबसूरती तो नहीं है। ये दौरे शुभात है दोस्तों। और आज अगर आप अपने मंजरनामे पर देखें, रोज एक नया मौजू, नया उन्वान, नया फितना, नई मुसीबत, नई बात इस उम्मत और इस कौम पे लाके मुसल्लत कर दी जाती। ऐसा महसूस होता है कि जैसे बाकी 99.99% मसाइल हल हो चुके, बाकी सब रावी जो है वो खैर लिख रहा है। हर आदमी ऐशो इशरत के अंदर है, खा रहा है, पी रहा है, जी रहा है, और सारे मसाइल मामलात हल हो गए। ले दे के मसला रह गया तो शायद एक ही रह गया है कि भाई एक शख्स 18 साल से पहले इस्लाम कबूल नहीं कर सकता। ये बात तो वो करे ना, एक आदमी भूख से मर रहा है, उसकी जान निकल रही है, जान लबों पे आई हुई है, और आप उसको कहे कि जी मैं आपको अलजेब्रा का ये फॉर्मूला भी सिखाता हूं। एक आदमी मरने के करीब है जिसको दो घूंट पानी चाहिए, और आप उसको कहे कि जी मैं आपको जकात का ये अहम मसला भी सिखाता हूं। बात समझ रहे हैं आप हजरा? तो अपने नक्शे और मंजरनामे पर नजर रखें, सूरत हाल पे, और उसके बाद बातिल की तरतीब और फिक्र पे नजर रखें। दीन इस्लाम पर उस वक्त से जिस दिन जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वैसत हुई, आपको नबूवत मिली, उस दिन से ही इस दीन को मिटाने के तरीके, मेहनत, असबाब सब कुछ शुरू हो चुके, और हर तरीका वारदात इस्तेमाल हुआ, हथियार भी, तलवार भी, गालम गलोच भी, जंगे भी, बड़ी बड़ी पेशकशें भी, डराव धमकाव भी, सारी चीज़ें। आप इस्लामी तारीख को देखें तो सही दोस्तों, हम तो ये गिला कर कर के थक गए, लेकिन अफसोस हम पर भी है, हम अपनी इस रोशन तारीख को समझना और गौर करना तो दूर की बात, आज सुनने के लिए मेरे पास वक्त नहीं। नई नई चीज़ें आप पे मुसल्लत हो रही है, नई नई बातें आपको सुनने को मिलेंगी। अब हम एक ऐसे मुल्क में रहते हैं दोस्तों, इन बातों को, इन हकायक को समझें। हमारा काम सिर्फ सुबह नाश्ता लाना और रात को दुकान बंद करके घर आना नहीं। आज तो हमने ये समझ लिया कि चलो जो हो रहा है होने दें, मैं अपनी बीवी बच्चों का पेट पाल रहा हूँ, अपना घर चला रहा हूँ, ख़ानदान की खुशी गमी में शरीक हो रहा हूँ, बाकी माहौल में, मुआशरत में क्या हो रहा है, कोई कानून बन रहा है, कोई आईन बन रहा है, कोई फैसले हो रहे, होता रहेगा, वो जाने, मौलवी जाने, ये मसला नहीं है दोस्तों। दज्जाली फितनों का आगाज हो चुका और बहुत सारी ऐसी चीजें गले का हार बनने वाली है कि इंसान गुजरे हुए वक्त पे हसरत और अफसोस करेगा। इसलिए आने वाले फितनों और हालात का इदराक करें।
आपके दीन ने आपके लिए कहीं कमजोरी नहीं छोड़ी, कहीं सुकुम नहीं छोड़ा आपके लिए। लेकिन अब मैंने अर्ज किया कि फिक्री इर्तिदाद का रास्ता दिखाया जा रहा है, जहनी इर्तिदाद। ये जहनी इर्तिदाद है, ऐसी बातें की जाएंगी कि जिसके जाहिर में बहुत ही एक मुनक्कश और मुजयन शक्ल बना के रख दी जाएगी। चूंकि 18 साल में एक आदमी कानूनन बालिग समझा जाता है, चूंकि 18 साल में उस वो NIC का हकदार बनता है, चूंकि 18 साल में वो मुल्क में वोट डालने का हकदार बनता है, चूंकि 18 साल में वो आज़ाद फैसले करने का हकदार बनता है, तो क्या इन तमाम बातों का तकाजा और नतीजा और ख़ुलासा ये ना निकाल लिया जाए कि एक शख्स अगर दीन की दावत से मुतासिर है और उसको दीन इस्लाम समझ में आ रहा है, तो उसको कबूल करने के लिए भी 18 साल की उम्र लगा दी जाए? आप समझ रहे हैं मेरी बात को? अब ये जो पीछे मैंने 4-5 बातें आपसे अर्ज की, अब अगर मेरा जैसा एक आम आदमी, आम जहन वाला आदमी वो कहे कि भाई वाकई बात तो माकूली है, अकल तो यही कहती है कि जब सारी फैसिलिटीज़ और मामलात को 18 साल से जोड़ा गया तो दीन की तब्दीली का इतना बड़ा फैसला उसको 18 साल से क्यों नहीं जोड़ा जा सकता, होना चाहिए, अकल ये कहती है। इसलिए मैंने कहा जहनी इर्तिदाद, अकल का इर्तिदाद मुसल्लत कर दिया गया। आपके पास आपका मुबारक दीन बिल्कुल वाज़ह शक्ल में मौजूद है। 1443वां साल चल रहा है, इन 1400-1450 सालों की तारीख आपके सामने महफूज शक्ल में मौजूद है। कोई एक मौका ऐसा दिखा दिया जाए कि जिसमें आप अलैहिस्सलाम या सहाबा इकराम या आज तक की उम्मत के सही सालेह मुसलमान हुक्मरानों ने किसी पर ज़बरदस्ती की हो कि जी आपने कलमा पढ़ना है तो यहाँ रहना है, नहीं, ऐसा कभी नहीं हुआ। हाँ, ये दलील तो हमारे पास है, मदीना मुनव्वरा में एक सहाबी है हज़रत अबू हुसैन, स्वात के साथ, सीन के साथ नहीं, हज़रत अबू हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हु अल अंसारी, ये बड़े जलील कदर सहाबी। यहूद से एक मारिका हुआ है मदनी दौर में, उसमें ये अपने दो बेटों के साथ शरीक हुए और इनके ये दो बेटे यहूद के कब्जे में चले गए। इसे हो जाता है, फंस गए, निर्गे में आ गए, वो उनके कंट्रोल में चले गए। जब वो चले गए तो यहूद ने उस मौके को गनीमत जानकर इनके इन दोनों बच्चों पर यहूदियत की तालीम पेश की और इन दोनों बेटों ने यहूदियत को कबूल किया, यहूदियत को कबूल किया। जब ये वापस आए तो इनके वालिद अबू हुसैन अल अंसारी रज़ी अल्लाहु अन्हु ने तलवार निकाली, शर्त लगाई कि ये बेटे मदीना मुनव्वरा में रहने के अहल और मेरे घर में रहने के अहल उसी सूरत में होंगे जब ये दोबारा इस्लाम कबूल करेंगे, कलमा पढ़ेंगे, वरना नहीं। कितना सीधा सा मामला है। आप अलैहिस्सलाम ने इनके वालिद को मना फरमाया कि नहीं, हम ज़बरदस्ती इनको उस नज़रिए से नहीं हटाएंगे जो इन्होंने इख्तियारी तौर पे, इरादी तौर पे कबूल किया है। हाँ, दावत देंगे, इन पर दोबारा अपना दीन पेश करेंगे, अगर ये बरज़ा व खुशी उसको कबूल कर ले तो फ़बिहा व नेमत,
अगर कबूल नहीं करते और ख़ुद जहन्नम का ईंधन बनना चाहते हैं तो इनकी मर्ज़ी। तो अगर ये दीन ज़बरदस्ती के साथ होता तो मदीना मुनव्वरा में रियासत आपके पास है, हुकूमत आपके पास है, तलवार आपके हाथ में है, आप चाहते उनके वालिद से कहते कि उतार दे गर्दने, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। हाँ, ऐसे बीसियों वाक़ात है, इंतहाई दुख और अफसोस की बात है कि आज के मुसलमान को ये भी नहीं पता कि आप जिस जमात को फॉलो करते हैं और जिनको अपने ईमान और दीन का मेयार समझते हैं और जिन्होंने सबसे पहले अल्लाह के आखिरी पैगंबर का दीन कबूल किया है, जो उम्मत तक दीन पहुंचाने का सबसे मोतबर वास्ता है सहाबा इकराम, उनमें कितने हजरात ऐसे हैं कि जिन्होंने बचपने में कम उम्री के अंदर इस्लाम कबूल किया है? अगर उनका इस्लाम मोतबर है, उनका कलमा मोतबर है और 8 साल में मोतबर है, 10 साल में मोतबर है, 14 साल में मोतबर है, तो आज के मुसलमान का कलमा 18 साल से पहले क्यों मोतबर नहीं? और फिर सबसे बड़ी बात, जिनको हम कहते हैं कि जी हजरत मौला अली रजी अल्लाह अन्हु बिल्कुल इस उम्मत के मौला है, शेरे खुदा है, सैफुल्ला है, हमारे सरों के ताज हैं, हम जबानी नहीं कहते, हकीकतन कहते हैं कि हमारे दिलों का सुकून है, वो हजरत अली करमल्लाहु वजहहु जब उनकी बात शुरू होती है तो हर मुसलमान सीना चौड़ा करके सीना तान के कहता है कि बच्चों में सबसे पहले इस्लाम लाने वाले कौन है? हजरत अली करमल्लाहु वजहहु। अगर वो 10 साल का बच्चा हुजूर अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ ले और उस मकाम पे फाइज हो जाए, ये खसूसियत बन जाए हजरत अली करमल्लाहु वजहहु की कि ये वो सहाबी है जो बच्चों में सबसे पहले इस्लाम लाए हैं, आज उम्मत इसको फ़ख्र के साथ बयान करती है, क्या ये हजरत हमारे लिए उस्वा नहीं है? क्या हुजूर अलैहिस्सलाम ने उनके कलमे को मोतबर नहीं समझा या उनको कहा कि 18 साल का इंतज़ार करें? ये तो 10 साल है ना। हुजूर अलैहिस्सलाम की अजवाज मुतहरात में हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाहु अन्हा, नाम सुना है ना, ये उम्महातुल मोमिनीन में से हैं, ये हमारी माँ है उम्मत की, उम्मे सलमा रज़ी अल्लाहु अन्हा, इनका पहले निकाह हुआ हज़रत अबू सलमा रज़ी अल्लाहु अन्हा, उनके पहले शौहर थे। उनके इंतकाल के बाद आप अलैहिस्सलाम ने इनको निकाह का पैगाम भेजा है, हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाहु अन्हा, निकाह का पैगाम कबूल हुआ और ये आई तो इनके साथ एक बच्चा भी आया है और उस बच्चे का नाम उमर इब्ने अबी सलमा है। ये तमाम किताबों में ये रिवायत मौजूद है दोस्तों, ये मैं आपको बच्चों की आसान कहानियाँ नहीं सुना रहा हूँ, ये अहादीस बहवाला तिर्मिज़ी शरीफ में रिवायत मौजूद है। हज़रत उमर इब्ने अबी सलमा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, जब मैं अपनी वालदा के साथ हुजूर अलैहिस्सलाम की खिदमत में आया तो मैंने आपके हाथ पे इस्लाम कबूल किया, कलमा पढ़ा, तो मेरी उम्र कितनी थी? 7 साल। उम्र कितनी थी? 7 साल का बच्चा कह रहा है कि मैंने आपके हाथ पे कलमा पढ़ा, इस्लाम कबूल किया और फिर हुजूर अलैहिस्सलाम की तरबियत में आ गया, आपकी तरबियत में आया। ये जो हम मशहूर रिवायत बयान करते हैं ना आदाब के अंदर, खाने पीने के जो एक आदाब में एक बड़ा मशहूर वाक़या है, वो इन्हीं सहाबी का है कि आप अलैहिस्सलाम के सामने बैठे तो चूँकि 7 साल के बच्चे हैं तो बर्तन में फरमाते हैं कि
मेरा हाथ चक्कर लगा रहा था, घूम रहा था, बच्चे थे, आप अली सलाम ने हाथ पकड़ा, फरमाए या गुलाम, ए प्यारे बच्चे, सम्मिल्लाह कुल भी अमीनी का व कुल मिम्मा यली का, फरमाए ए प्यारे बेटे, खाने के आदाब सीख लो, जब खाने पर बैठ जाओ तो पहले बिस्मिल्लाह पढ़ो, कुल भी अमीने का फिर सीधे हाथ से खाओ, वो कुल मिम्मा यली का और अपने सामने से खाओ। ये जो खाने के आदाब की मशहूर रिवायत आज उम्मत के पास है और हर मिंबर से बयान होती है, हम जब खाने के आदाब बयान करते हैं, मुजाकिरा करते हैं, तो कितने दुख की बात है कि हमें ये नहीं पता कि ये रिवायत जिस सहाबी के वास्ते से आई है, ये वो 7 साल के उमर इब्ने अबी सलमा है जो आप अलैहिस्सलाम पर 7 साल की उम्र में ईमान लाए। भाई उन 7 और 10 साल के बच्चों का सिर्फ ईमान मोतबर नहीं हुआ, उनका उम्मत तक पहुंचाया हुआ दीन आज तक मोतबर है, उनकी रिवायतें मोतबर है। और इससे नीचे आ जाए, बुखारी शरीफ जिल्द अव्वल में रिवायत मौजूद है, एक सहाबी है महमूद इब्ने अबी रबीअ, महमूद इब्ने अबी रबीअ रज़ी अल्लाहु अन्हु, ये फरमाते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम हमारे घर एक दफ़ा खाने पे तशरीफ़ लाए, हमारा घर मदीने के हवाली में था, अतराफ में, जैसे गांव देहात होते हैं ना अतराफ, तो आप तशरीफ़ लाए हमारे घर में, तो उस वक्त मेरी उम्र थी 5 साल, कितनी थी 5 साल। आप अलैहिस्सलाम हमारे घर तशरीफ़ लाए और खाने पर जब बैठने लगे तो फरमाया कि पानी कहाँ पर है हाथ धोने के लिए, तो हमारे वालिद ने आपको घर का कुआं दिखा दिया जिसमें पानी होता है, तो आप अलैहिस्सलाम उस कुएं पर तशरीफ़ लाए, एक डोल निकाला गया आपके लिए, आपने उससे हाथ धोए, फिर कुल्ली फरमाई। अब बात असल आ रही है, सुने दोस्तों, आप अलैहिस्सलाम ने कुल्ली फरमाई, अपने मुंह मुबारक में जो पानी लिया ना, तो महमूद इब्ने अबी रबीअ कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने उस पानी को मुंह में घुमाने के बाद, जैसे कुल्ली होती है, उसको बतौर तबर्रुक के मेरे चेहरे पर डाल दिया। नहीं समझे बात, आप अलैहिस्सलाम के ज़बाने मुबारक, लुआब मुबारक से जो लगा हुआ पानी था, बतौर बरकत आपने कहाँ डाल दिया, इस 5 साल के बच्चे के चेहरे पर, यह बतौर बरकत के था, इसलिए कि आप अलैहिस्सलाम का लुआब मुबारक लगा। अब ये रिवायत आज उम्मत तक आई है और किस किताब में आई है जी, बुखारी शरीफ में आई है, जो अल्लाह के कलाम के बाद सबसे बड़ी किताब है। इस पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने यह हदीस पेश करके ऊपर उन्वान कायम किया और इस बात पे दलील कायम की कि इस रिवायत से समझ में आया कि 5 साल का समझदार बच्चा भी अगर दीन की बात समझकर आगे मुंतकिल कर दे तो वो बात काबिले कबूल है। समझ में आ गए, ये है आपका दीन दोस्तों, अगर आप ये बातें करेंगे आज हमें ये कहा जाएगा, तो मेरे अजीज़ों दोस्तों बुज़ुर्गों, ये इब्तिदा है, इसको मजाक मत लें, आपके दीन का बहुत बड़ा हिस्सा और सैकड़ों रिवायात ऐसे सहाबा से हैं कि जिन्होंने 10 साल से पहले, 15 साल से पहले, 18 साल से पहले इस उम्मत तक रिवायात पहुंचाई है। कल कहा जाएगा कि चूँकि 18 साल का कानून है लिहाजा दीन भी वही कबूल होगा, हदीस भी वो कबूल होगी, रिवायत भी वो कबूल होगी जो 18 साल से ऊपर के सहाबी बयान करेंगे, फिर आप क्या करेंगे। इसलिए ज़हनी इर्तिदाद का रास्ता दिखा दिया गया, ये फिक्री इर्तिदाद है, ये कागजात की खानापूरियाँ नहीं हो रही है दोस्तों, ये वो दज्जाली फितना है जो आलम इस्लाम के इस किले पर मुसल्ल, इसलिए कि पाकिस्तान सिर्फ इस्लामी मुल्क नहीं है, याद रखे, ये इस्लाम का किला है, इस्लाम का मरकज़ है, और पूरे उम्मत मुस्लिमा की नज़रें तकलीफ़ में जिस मुल्क की तरफ उठती है वो हमारा ये मुल्क पाकिस्तान है। अल्लाह पाक इसकी ता क़यामत हिफाजत फरमाए।
तो आज ये फितने मुसल्लत हैं दोस्त, इसलिए इन फितनों से बचने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हमारा रब्त, हमारा ताल्लुक़ हमारे दीन के साथ हो। अगर दज्जाली फिक्र चल रही है तो दीनी फिक्र क्यों नहीं चल रही है? हम अगर वो बात सुनते हैं तो मिंबर और मेहराब की बात क्यों नहीं सुनते? पहले उम्मत को मैं बार बार अर्ज़ करता हूँ, हमारे नौजवान नस्ल को पहले मस्जिदों से काट दिया गया, उलमा से काट दिया गया, दीन के माहौल से काट दिया गया। उनके जहन में ये बात बिठा दी गई कि ये पसमानदा लोग हैं, ये पुराने लोग हैं, इनके पास आपके मुस्तकबिल के लिए कोई पॉलिसी और रास्ता नहीं है। क्या करें? कहा बस ये देखो जो आपको इस दज्जाली मीडिया पे दिखाया जा रहा है, तो वो यही दिखाया जा रहा है। तो अर्ज़ करने का मकसद ये कि मैं और आप कम से कम जहनी तौर पर तो बेदार हो, मुझे पता तो हो कि दाएं बाएं क्या हो रहा है। तो इन फितनों से बचने के लिए सबसे पहली और बुनियादी चीज़ अपने दीन और दीन के माहौल के साथ, मस्जिदों के साथ, दीन के हलकों के साथ, अहले इल्म के साथ, अहले हक के साथ अपना रब्त भी कायम करें, अपनी औलाद का रब्त भी कायम करें। ये वो मौसर और बुनियादी ज़रिया है जो तोड़ है आने वाले दज्जाली फितनों को। अल्लाह पाक मुझे भी आप सबको सही अमल की तौफीक नसीब फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाई वल मुरसलीन सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व आलिही व असहाबिही अजमाईन। या अल्लाह या अरहमर रहीमीन, हमारे सगीरा कबीरा ज़ाहिरन बातिनन हर तरह के गुनाहों को माफ़ फरमा दें। या अल्लाह पूरी उम्मत के गुनाहों को माफ़ फरमा दे। या अल्लाह इन रोज़ रोज़ के नए फितनों से हमारे मुल्क की और पूरी उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमा दे। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सही और सच्ची मोहब्बत नसीब फरमा दे। जितने बीमार घरों में है, अस्पतालों में, सबको शिफाए कामिल आजिल नसीब फरमा दे। जितने मरहूमीन मरहूमात दुनिया से जा चुके हैं, या अल्लाह सबकी मग़फ़िरत फरमा दे। हम सब का ख़ातिमा बिल ईमान व बिल खैर नसीब फरमा दे। हमारी दुआओं को अपने फ़ज़ल व करम से, फ़ज़ल व रहमत से अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमा दे। व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद व आलिही व सहबिही अजमाइन। रहमत।